پر ہے اویلیبل. میرا خیال ہے ہوگی ضرور. اچھا آپ اس کی بھی پرواہ نہیں کرتے ہیں, ہر حضور آدمی آپ بھی مل رہے ہیں اخبار سے کہ پرواہ نہیں کرتا اس بات کی, تو یہ کرو وہ کرو وہ کرو. یہ آپ دیکھیں نا, میری حفاظت کی تو انتہا ہے کہ یعنی یہ جو ہے وہ جو گانے والا تھا نا ہمارے ہاں ویدی اصل, میرے گھر پانچ دفعہ آیا کہ مجھے کوئی چار پانچ گھر لے تھے مشکور تھا, میں آپ کی رکھنے جا رہا تھا. ہاں بھائی دیکھوں گا دیکھوں گا دیکھوں بھائی اور یہ صدر کئی بڑا تھا وزیر اعظم کے زمانے میں, یہ نواز شریف نواز شریف میں لکھے نہیں سارے نواز شریف میرا اسٹوڈنٹ تھا, وہ جناب مجھے کہہ رہے سر آپ یہ مصروف کریں یہ کریں اور یہ ہو جائے وہ بات ہے. اور ہم نے کہا کہ آپ آپ بحثیت وزیر اعظم مجھے بڑی سے بڑی نوکری دیں گے تو وہ میں آپ کے ماتحت کیسے ہو سکتا ہوں بیٹا, میرے بیٹے وہ ہو میرے اسٹوڈنٹ ہو یہ کیسے ہو, ہم نے کوئی نوکری قبول نہیں کی. یہ بھی بات اچھی سے اچھی نوکری ہے بول رہا کون سی اچھی نوکری ہے مجھے یہ نہیں آفر نہیں ہوئی, لیکن یہی پاٹے خانی کہ نواز شریف سے کہتے رہتے ہیں میرا اسٹوڈنٹ ہے اور وہ وزیر اعظم کو بھیج دے گا تو کوئی سی بھی نوکری دیتا تو صحیح باتیں ہیں. جو آپ اسے اچھا کہہ دیں آپ ایک اور صاحب رہ گئے مسرور جو پیچھے میرے بیٹھے ہوئے تھے, مطلب یہ ہے پانی پلایا تو مجھے یاد ہے یہ مسرور ہمارے ممبر رہ چکے ہیں, ابھی یہ پاکستان جا چکے ہیں پڑھنے کے لیے, ابھی یہ آئے ہوئے چھٹیوں پر تو ورنہ یہ بھی ہمارے ساتھ ہوتے تھے. سر میرا ایک سوال تھا, میرا سوال تھا کہ ہم لوگ پاکستان ہم نے ایک ڈبیٹ کرائی تھی ابھی ایک سال پہلے جس میں ہم نے بزرگوں کو اور یوتھ کو آمنے سامنے کروایا تھا اور اس کا موضوع تھا پاکستان کل آج اور کل, یعنی پاسٹ پریزنٹ اور فیوچر. ٹھیک ہے, پاکستان کے جو حالات ہیں اس کا قصوروار کون ہے؟ نہیں مطلب وہ کون سا وقت ہے جو کہتے ہیں ہم لوگ ایک دم چینج ہو گئے اور پاکستان غلط ہاتھوں میں چلا گیا؟ نہیں جیسے ہی پاکستان یہ گڈیرے ہی تو ایک جو پہلے سسٹم تھا وہ انگریزوں نے جو دیا تھا انگریزوں کو نمبر نمبر بنا دیا وہی اسی نے جاری رکھا نا. بات یہ ہوئی کہ جتنے جاگیردار تھے وہ پہلے قسمتی یہ ہوئی کہ قائد اعظم جب علامہ مشرقی کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے خیمے میں گئے تو مشرقی نے ان سے ملنے سے رکھتا ہے مطالعہ شاہ بخاری قائد اعظم کو کافی قرار دیتے ہیں. اچھا اس طرح اس زمانے کے جو بزرگان دین جب جس طرح کے لوگ تھے تو انہوں نے قائد اعظم کو ساتھ نہیں کیا, نتیجتاً قائد اعظم کے ساتھ وہ لوگ شامل ہو گئے جو تحقیق کار وہاں سے تب جن کو پتا ہوتا کہ قائد اعظم ذمہ داریاں جوڑے لگایا تو ہمیں اس ملک میں ہمارے سلطنت کے ساتھ سے ہے تو وہ لوگ قائد اعظم کے ساتھ شامل ہوئے. اچھا آگے یہ ہوا کہ قائد اعظم کی زندگی میں ان کے ساتھ مخالفت اور وہ بات پا کے ملک ان ہاتھوں میں چلا گیا تھے اس میں شک نہیں, لیکن نواب اگر بول تھا وہ نہیں کرتا تو آہستہ آہستہ یہ جگیر کا طبقہ جو ہے یہ حالت آتا جو ہے گاؤں کمزور ہوتے گئے جگیر کار کمزور ہوتے گئے لیکن اس کا یہ طبقہ جو ہے پاکستان کے گھر والا. اچھا پھر ان میں سے سیاستدان پیدا ہونے کی اب آج آپ کو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ بلوچستان کے لوگوں کو پنجاب کے لوگوں کو پتہ نہیں پنجاب میں تو ہو سکتا ہے کیا ہوگا
पंजाब वालों को भरोसा, हमें अपने एक दूसरे सूबे का बिल्कुल इल्म नहीं है कि वहाँ क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है। हमें पंजाब में सिंधी का नाम लो तो एक डाकू का जेल में फौरन नक्शा उतर आता है, डाकू ऐसा मारा हुआ। तो ये सियासतदानों ने खेल खेला है हमें एक दूसरे से दूर करना, यही खेल जो है ये मशरकी पाकिस्तान में खेला गया, उन लोगों को हाथ से दूर किया गया। अयूब खान ने बहुत बाद में ये एक कदम उठाया था, लेकिन वो बहुत नहीं, जो वेस्ट पाकिस्तान से गाँव शादी करने जाएगा गवर्नमेंट खर्चा बर्दाश्त करेगी, और जो ईस्ट पाकिस्तान वाला वेस्ट पाकिस्तान में शादी करेगा गवर्नमेंट खर्चा देगा। तो ये बहुत लेट हो चुका था उस वक्त, ये तहरीक अपने पूरे यंगीबरमान से मालूम आ चुका था, पूरा तैयार हो चुका था, जिसमें ये वजह हुई कि गलत लोगों ने जो मंजिल फंसने मर गई, जो शुरू सफ़र कर रहे हैं, शुरू के सफर लोग थे वो डॉक्टरों को चले गए थे, और उनको तो पूछता भी नहीं था, ऐसे बेनामी में लोग जाने। एक सवाल और ध्यान में आता है सर, कि तीन शख्सियत पाकिस्तान में ऐसी जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ की, एक बाचा खान, एक जी एम सैयद और तीसरे मुफ्ती, वो तीसरे मुफ्ती, ये वो कौन से हालात थे जो ये तीनों पाकिस्तान के खिलाफ हो गए, भला जो पाकिस्तान के एंटी बात करने लगे थे ये समथिंग है कि हम पाकिस्तान खड़ा है ना, तो अब देखें देख तो हर मामले को पाकिस्तान बना है तो बातें बहुत कितना करते हैं, ज़्यादा सबको होता है। आपको याद होगा अब्दुल अंबेडकर बहुत खड़ा सच्चा आदमी था, इसको पंजाब की बाउंड्री तक महसूस कर दिया गया, उसको मरकज में नहीं लिया गया, इसलिए कि वो सच बोला, ठीक है। यही बादशाह खान के साथ, बादशाह खान जरूर का जरूर से ज़्यादा सच बोलता था, और इन लोगों को कबूल नहीं करते, उसको कॉर्नर कर दिया ज़्यादा उसके दिल में। जी एम सैयद को रियात अली खान ने अपनी अदा में कुर्बान किया, आला जी एम सैयद मुस्लिम नहीं था, पैदल कर राइट नहीं था वो, लेकिन रियात अली खान ने अपने, मैंने कहा था रियात अली खान के खिलाफ में शक था, लेकिन वो जवाब उसने अपनी नवाबी ने जी एम सैयद को पाकिस्तान के खिलाफ कर दिया, अपनी अदा में कुर्बान किया, जी एम सैयद जो है वो पाकिस्तान के किस हो गए, वो वहाँ का मुस्लिम लीग का सदस्य है, उसकी मर्जी के खिलाफ जिन लोगों को वो पसंद नहीं करता कहता होगा उनको टिकट देंगे, तो जो उसकी पसंद के लोग थे वो उसको इग्नोर कर देंगे, लिहाजा उसने मुस्लिम लीग के दोस्तों को क्या किया, और फिर आज का इतना भारी ओपिनियन उन्होंने उसकी गलती को उसको बिल्कुल कॉर्नर कर देंगे, और आप उनको पाकिस्तान से आराम तक देगा उसको। आपको याद होगा ज़ियाउल्लाह जब उसकी अजालत को गए थे तो उसने ये कहा था कि अगर पाकिस्तान के तमाम लीडर इस तरह से होते तो शायद वायदे का करना जो मतलब जी एस एम वगैरह। अच्छा बात यह है कि मेरी एक अगर बीवी भी है और वो अगर मैं ज़रा लेट हो जाता हूँ मेरी पिटाई कर दी, वही तो आप लोगों को खैरियत से रहने मेरी जो पिटाई होने वाली है। नहीं नहीं सर, बहुत बहुत अच्छा लगा हम लोगों को कि आपके साथ बातें शेयर हुई, हमारे साथ एक रज़ी अब्बास शमसी साहब भी होते हैं, वो भी आपसे मिलना चाह रहे थे, लेकिन अब ये है कि हालात जिस तरह से हो रहे हैं कि अब आप दो महीने हुए नहीं नहीं हम एक दिन और आपके साथ करेंगे, एक दिन दो दिन आपके साथ करेंगे, तो ये है कि हम यहाँ पर इनके साथ सिटिंग जो चल रही है वो हम क्लोज करते हैं यहाँ पर, और हम बहुत मशहूर हैं वो तो आप हैं वो मैं हूँ, ये कह दो मुझे, मुझे इस पर गुस्सा आता है जब भी एक बार जी मैं मशकूर हूँ मैं मशकूर, मैंने कहा मैं पूरे 10 दफ़े नहीं बल्कि 20 दफ़े सोच चुका हूँ मशकूर, आप कह दो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, माशाल्लाह जी बोल मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। ये बच्चों की समझ में अभी आया है, अभी हंसे हो, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ, शुक्रगुजार ये अच्छी बात है हमारे साहब, एक मशहूर का तो मैं करता हूँ
43 मिनट का बॉम्बे में गया तो वहाँ उधर भी गया तो उस बारे में शौक था फिर जितने भी बड़े बड़े एक्टर हैं एक्ट्रेसेस हैं जरा उनको देखा जा रहे हैं तो हम वहाँ पहुँचे। आरजू लखनवी साहब उस जमाने में बहुत बड़े राइटर थे इसके फिल्मों के वो हमारे थे लोग थे तो हम उनके पास गए तो इसी दिन तो राम मंडी भी आ गया। उसके बाद वो कान सहन वाली मुश्किल भी आ गई। अच्छा फिर वो चाय बनाने लगी तो चाय पर मुझे चाहिए मुझे कहने की हाँ जी फरमाइए कितना मशहूर परफॉर्म है आप जी सर ये बताइए कितना मशहूर परफॉर्म है चाय बना रही थी वो कह लेंगे कि ये कह रही शक्कर से मशहूर क्या आपके शक्कर किसी बता दूंगा तो मैंने अहमदाबाद में मैंने ऐसा किसी ने नहीं कहा ये था जनाब बहुत अच्छा भी बेटा बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने यहाँ पे सुना और फिर बहुत कोई अच्छी बात भी नहीं होंगे इस बात में बड़ा मसला है आदमी से यानी अच्छी बातें बार बार मेरी वो कह देता है बहुत बड़ा कह सकता हूँ और मैं तो इस मामले में बिल्कुल ही फजूल आदमी हूँ कि मैंने कभी अपने में तारी नहीं की वो इधर लिखी मैंने इतनी किताबें भी लिखी हैं और घर तो बीवी तो बिल्कुल सेवा करती हूँ खैर सब्जी बीवी सेवा करती हूँ तो सारे यानी घर में ऐसे ही बुलाते जैसे बिल्कुल ही फजूल आदमी अगर आप अपनी बुक समय दे दें तो हम उसको स्कैन करके उसको नेट पर मेरी किताबें में ऐसे होता हूँ आपसे किताबें लेना चाहता हूँ बहुत बार आइए तस्वीर आइए आ गए अब जब मैंने किताबें देने शुरू की ना 18 के बाद अच्छा फिर दोबारा बाकी वो फिर आ जाते हैं भाई अब मिलेगा ना मिर्जा तो आपके सामने बात बशीर मिर्जा साहब को भी हमेशा बुलाता हूँ लेकिन वो आते नहीं है ना मैं इस पाकिस्तान गया अरे तो आप बता देते ना आप तो बहुत खूब रहा अच्छा रहा प्रोग्राम ठीक ठाक था इलाके में खराबी नहीं पैदा की होगी इसमें जब आप प्रोग्राम को नजर लगाने वाला भी मैं ही आपको पढ़ा रखा हूँ बड़ा फायदा रहता है आदमी जो रखना है तो उतना